दोस्तों, गर्मी के मौसम में ट्रेन में अक्सर लोगों को प्यास लगती रहती है और ट्रेन चलती है तो कभी भी छोटे स्टेशन पर ज्यादा देर नहीं रुकती है। इसलिए लोग छोटे स्टेशन पर उतरकर पानी नहीं भर पाते और बहुत से छोटे स्टेशन पर तो पानी आता ही नहीं है। इसी को देखते हुए हमारे इंडिया के कुछ ऐसी जगह है जहाँ की सोसाइटी मिलकर लोगों को फ्री में पानी पिला रही है। उसी में से एक रेलवे स्टेशन जिनका नाम टोहना रेलवे स्टेशन है। इस स्टेशन पर जैसे ट्रेन आकर रुकती है उसमें से लोगों को स्टेशन पर उतरने की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि वहाँ के कमेटी लोग बड़े बड़े मिट्टी के घड़े में पानी रखते हैं जिससे कि पानी ठंडा रहता है। जैसे गाड़ी स्टेशन पर रुकती है वैसे बड़े बड़े जगहों में लेकर लोगों को पानी पिलाते हैं। और हमारी पंजाब की तरह तो इतने सारे स्टेशन है कि छोटे छोटे स्टेशन पर भी लोगों को फ्री में पानी पिलाते हैं। वैसे आप स्टेशन का पानी पीते हैं या ट्रेन में ही खरीद लेते हैं? कमेंट में जरूर बताना।